Hello friends, welcome to our channel Subject Clarity. Today we are going to learn the poem Wind. आज हम क्लास 9th की जो हमारी सेकेंड पोम है विंड उसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं इस पोएम के बारे में। विंड में क्या दिया हुआ है, हमारा पोइट हमसे क्या कहना चाह रहा है थ्रू दिस पोएम। तो लेट्स एक्सप्लोर दिस पोएम। उससे पहले आप फटाफट से लाइक कर लें, शेयर कर लें और चैनल को अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। तो लेट्स सी, गो अहेड। The wind blows strongly and causes a lot of destruction. How can we make friends with it? हम सभी जानते हैं कि जो विंड है, विंड का मतलब यहाँ पे किससे है, हवा से, है ना, एयर से। तो यहाँ पे हम सब जानते हैं कि एयर के विदाउट लाइफ पॉसिबल नहीं है, हम जीवन नहीं जी सकते, है ना। तो लाइफ विदाउट एयर और विंड, इज इट पॉसिबल? नो, ये तो पॉसिबल है नहीं। तो हम सभी को विंड की रिक्वायरमेंट तो होती है, हम सभी को हवा जरूरी है, बट हाउ कैन वी मेक फ्रेंड्स विद इट। यहाँ पे विंड का जो दिखाया हुआ है कि विंड कैसी है, यहाँ पे डिस्ट्रक्टिव फॉर्म में, यानी हाँ सब कुछ बिखेर देती है ना। जब तेज हवा आती है तो वो सब कुछ अपने साथ बहा कर ले जाती है। तो उसे एक डिस्ट्रक्टिव वे में भी यहाँ पर शो किया है, लेकिन हम उसे अपना फ्रेंड बना सकते हैं। वो हमारे लिए बहुत इसेंशियल चीज है ना, नेसेसरी चीज है। तो हम उसे कैसे, उसको अपना फ्रेंड के रूप में बना सकते हैं, वो हमारे लिए फ्रेंड की तरह कैसे काम करेगी, ये सब कुछ इस पोएम के अंदर हम देखेंगे और समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पोएम को। विंड कम सॉफ्टली, यानी पोइट क्या कहना चाह रहा है यहाँ पे, वो यहाँ पे विंड को एड्रेस कर रहा है, यानी उसको कॉल कर रहा है। क्या बोल रहा है कि आओ, कैसे आओ, सॉफ्टली, प्लीज धीरे से आओ। क्योंकि विंड का, हवा का धीरे, जो एक मध्यम मध्यम ठंडी सी हवा चलती है ना, वो सॉफ्टनेस विंड की है, वो हमें सूदिंग करती है, हमें अच्छा लगता है ना। तो विंड, हवा चले, लेकिन कैसे चले, बहुत तेज हवा नहीं, तूफानी हवा नहीं। प्लीज कम सॉफ्टली, कैसे आओ, धीरे से आओ। डोंट ब्रेक द शटर्स ऑफ द विंडोज। तो जो हमारी विंडोज है उसके जो शटर है उसको ब्रेक मत करो, यानी जो गेट हैं उनको खड़खड़ाओ मत, यानी उनको तोड़ो मत। क्योंकि जब तेज हवा चलती है तो देखा ना, दरवाजे एकदम शटर्स करते हैं, बहुत तेज से धड़ाम से खुलते हैं, बंद होते हैं। सो पोइट हमारी क्या कहना चाह रहे हैं यहाँ पे, डोंट ब्रेक द शटर्स ऑफ द विंडोज। विंडोज के जो शटर्स हैं, जो गेट हैं, उनको ब्रेक मत करो। डोंट स्कैटर द पेपर्स, और जो पेपर्स रखे हुए हैं उनको स्कैटर, क्योंकि हवा चलेगी। देखा होगा आपने, अगर आप फैन भी ऑन करते हो तो वो फैन भी क्या करता है, जब तेज हवा या कूलर ऑन करते हो और अगर टेबल पे कुछ भी पेपर्स रखे हैं तो उन सबको स्कैटर कर देगा। स्कैटर करना मतलब फैला देना, इधर उधर बिखेर देना। तो वो क्या कह रहे हैं, डोंट स्कैटर द पेपर्स, हमारे जो पेपर्स हैं उनको भी स्कैटर्स मत करो, इधर उधर मत फैलाओ। डोंट थ्रो डाउन द बुक्स ऑन द सेल्फ, और जो सेल्फ में रखी हुई बुक्स हैं उनको भी थ्रो डाउन, यानी बाहर मत गिराओ, क्योंकि तेज हवा सब कुछ गिरा देती है। इसीलिए पोइट उससे क्या कह रहा है, विंड से, वो उसे बोल रहा है कि कम सॉफ्टली, धीरे से आओ, ये सारा मत करो कि हमारी जो चीजें हैं उनको बिखेरो मत, उनको खराब मत करो। देयर, लुक व्हाट यू डिड, यू थ्रू देम ऑल डाउन। देखो, तुम जब आई तो तुमने क्या किया, ये सब कुछ गिरा दिया। थ्रू ऑल देम ऑल डाउन, यानी सारे पेपर बिखेर दिए, सेल्फ से बुक गिरा दी। तो देखो ये तुमने क्या कर दिया, है ना। पोइट क्या कह रहा है, देयर लुक व्हाट यू डिड, देखो तुमने ये क्या किया। यू थ्रू देम ऑल डाउन, तुमने ये सब कुछ बिखेर दिया, सब कुछ खराब कर दिया, सब कुछ गिरा दिया। तो प्लीज डोंट डू दिस, है ना, ऐसा मत करो। कैसे आओ, सॉफ्टली आओ। यू टोर द पेजेस ऑफ द बुक्स, और जब पेपर बिखरे, इधर उधर गए, है ना, स्कैटर्स हुए, तो उनसे क्या कर दिया, टोर। टोर का मतलब होता है पेज को फाड़ देना, है ना। तो तुमने क्या कर दिया, ये पेज के पेजेस को टोर कर दिया, नहीं फाड़ दिया, खराब कर दिया। यू ब्रॉट रेन अगेन, और तुम वापस से क्या ले आई, बारिश को ले आई, यानी बारिश होने लगी। हवा चलती है तो उसके साथ में क्लाउड्स आते हैं, और वो क्लाउड्स क्या करते हैं, बारिश करते हैं। तो देखो, तुम्हारी वजह से बारिश जो है वो फिर से आ गई, तो फिर से तुमने रेन को बुला लिया और रेन होने लगी, है ना।
यू आर वेरी क्लेवर एट पोकिंग फन एट वीकलिंग्स। यहाँ पोइट क्या कहना चाह रहा है कि यू आर वेरी क्लेवर, तुम बहुत चालाक हो, एंड पोकिंग फन एट वीकलिंग, तुम किस पे फन करती हो, फन करना मतलब किसके साथ मजाक करती हो, किसको परेशान करती हो, पोकिंग फन मतलब थोड़ा सा परेशान करने टाइप से। जो वीकलिंग है, वीकलिंग मतलब जो कमजोर हैं, वीक हैं, उनको तुम परेशान करती हो, उन पर फन करती हो, पोकिंग फन है ना। फ्रेल क्रम्बलिंग हाउसेस, क्रम्बलिंग डोर्स, क्रम्बलिंग राफ्टर्स। तो देखो तुमने क्या किया है, हाउसेस क्रम्बल कर दिए हैं, डोर्स में क्रम्बलिंग हो गई है, राफ्टर्स क्रम्बल हो रहे हैं, सब चटक गए हैं, टूट फूट रहे हैं ना। क्रम्बलिंग वुड, क्रम्बलिंग बॉडीज, क्रम्बलिंग लाइफ्स। इवन लोग जो वीक पर्सन है उनको भी क्रम्बलिंग बॉडी यानी वुड क्रम्बल कर दी है, लाइफ्स क्रम्बल कर दी है, क्रम्बलिंग हार्ट्स। हाँ, तो पोइट हमारा यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है, वो क्या कह रहा है, यू आर वेरी क्लेवर, बहुत क्लेवर हो, तुमने सब कुछ के वीकिंग पे वीकलिंग लोगों पर क्या कर रही हो, मेकिंग फन, पोकिंग फन, ठीक है, उन पर मजाक करती हो, उनके साथ उन्हें परेशान करती हो, है ना, पोकिंग फन। फ्रेल क्रम्बलिंग हाउसेस, तुमने हाउसेस, डोर्स, राफ्टर्स एंड वुड एंड बॉडीज एंड लाइफ्स और हार्ट सभी को क्रम्बल कर देना। क्रम्बल करना मतलब दहा दे। क्रैम्बलिंग रैफ्टर्स मतलब जो छतें होती है, देखा होगा बारिश में और तेज हवा में जो पहले छप्पर टाइप के डाले जाते थे, तो वो क्या करती है, क्रम्बलिंग का मतलब है उन्हें ढहा देती, गिर जाती हैं, है ना। वुड्स क्रम्बल हो जाते, गिर जाते हैं, और लाइफ्स को क्रम्बल कर दिया, यानी हार्ट भी क्रम्बल्स कर दिए हैं हम लोगों को। इस तरीके से परेशान मत करो विंड्स, प्लीज कम सॉफ्टली। इसलिए पोइट उससे क्या बोल रही है कि आओ, पर कैसे आओ, सॉफ्टली, धीरे से, आराम से आओ, है ना। द गॉड विनोज एंड क्रशेस देम ऑल। तो विंड क्या करते, विंड गॉड जो है वो क्या करते, विनोइंग, विनोइंग आप जानते होगे एक प्रोसेस है, जब गेहूं वगैरह काटे जाते हैं तो उनसे क्या करते हैं, जब ऐसे किसी उससे चलनी से छाना या कुछ किया जाता है तो आगे फैन या कुछ रख लिया जाता है, जिससे क्या तेज हवा से क्या होती है, जो उसका कचरा होता है वो बाहर निकल जाता है ना। उस प्रोसेस को हम क्या, विनोइंग बोलते हैं। तो द विंड गॉड विनोज करता है एंड क्रशेज, क्रशेज देम ऑल, और सबको क्रश करते हुए जो विंड है, जो हवा है, वो आगे बढ़ जाती है ना। ही वॉन्ट डू वॉट यू टेल हिम, वो वो नहीं करती जो आप उससे कहोगे, यानी आप अगर विंड को बोलो कोई ऑर्डर दो तो वो आपके ऑर्डर्स फॉलो नहीं करेगी। विंड वो करती है जो उसके मन में आता है। यू कैन नॉट ऑर्डर हिम, तुम विंड को ऑर्डर नहीं दे सकते। सो कम लेट्स बिल्ड स्ट्रॉन्ग होम्स। तो अब हमको क्या करना है, विंड हमारे तो ऑर्डर्स फॉलो करने वाली नहीं है कि हमारी बात माने, तो इसका एक उपाय क्या, वो बोल रहे हैं कि अपने जो घर बनाओ, वो कैसे बनाओ, बिल्ड स्ट्रॉन्ग होम्स, मेक स्ट्रॉन्ग होम्स, कैसे बनाओ, मजबूत घर बनाओ, है ना, स्ट्रॉन्ग बनाओ। लेट्स जॉइन द डोर्स फर्मली, और उनसे जो डोर्स है उनको कैसे, फर्मली, स्ट्रिक्टली, बहुत सावधानी के साथ अच्छे से जो डोर हैं उनको जॉइन कराओ, है ना, यानी उनको रखो ताकि कि वो जो डोर्स हैं वो क्रम्बल ना हो, टूटे नहीं, खराब ना हो। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ तक, होप सो क्लियर होगा। चलिए आगे देखते हैं, आगे हमारा जो पोइट है वो क्या कहना चाह रहा है, प्रैक्टिस टू फर्म द बॉडी, अपनी बॉडी को भी फर्म बनाओ, स्ट्रिक्ट बनाओ, यानी मजबूत बनाओ, है ना, स्ट्रेंथ दो अपनी बॉडी को भी, ताकि जब तेज हवा चले तो आप गिरो नहीं, क्रम्बल नहीं हो, है ना। मेक द हार्ट स्टीड फास्ट, और अपने हार्ट को भी मजबूत बनाओ, है ना। डू दिस एंड द विंड विल बी फ्रेंड्स विद अस, और हम इस तरीके से अगर हमारे अंदर स्ट्रेंथ आ जाएगी, पावर आ गई, हम मजबूत हो गए, तो इस तरीके से जो हवा है वो विंड क्या हो जाएगी, वो हमारे लिए फ्रेंड का काम करेगी, हमारी दोस्त की तरह हमारा हेल्प करेगी, है ना। अभी वो क्या, वीकलिंग लोगों पर तो फन करती है, यानी वो उन्हें गिरा देती है, इसलिए हमें कैसा बनना है, स्ट्रांग बनना है, वीक नहीं होना है, तभी हम हवा को यानी विंड को अपना फ्रेंड बना सकते हैं, वो हमारी फ्रेंड बन सकते हैं। द विंड ब्लोज आउट टू वीक फायर, देखा होगा जो वीक फायर होती है, कमजोर आग होती है, यानी अगर थोड़ी सी आग कहीं लगी हुई है तो उस फायर में अगर हम हवा दे दें
तो वो फायर कैसी हो जाती है, तेज हो जाती है ना। तो वो क्या करती है, द विंड ब्लोज वीक फायर्स, जो वीक फायर है, कमजोर सी आग है, उसको भी ब्लो आउट कर देती है, यानी और तेज कर देती है। हवा चलने लगती है तो देखा ना, फायर्स, आग तेज तेज जलने लगती है। ही मेक्स स्ट्रॉन्ग फायर्स रॉर एंड फ्लरिश, वो अगर स्ट्रॉन्ग कर देती है, फ्लरिश कर देती है, यानी और बढ़ा देती है आग को, वो रॉर करने लगती है जो फायर है। अगर हवा चल जाए तो थोड़ी सी भी अगर चिंगारी है तो वो चिंगारी भी क्या, बहुत एक अच्छी हवा में बदल जाती है ना, यानी तेज आग पकड़ लेती है। तो वो फायर को क्या करती है, रॉर एंड फ्लोरिश कर देती है। कौन, विंड करती है ना। हिज फ्रेंडशिप इज गुड, वी प्रेज हिम एवरी डे। ऑफ कोर्स हम सभी जानते हैं कि जो विंड है उसके साथ हमें क्या रखना चाहिए, फ्रेंडशिप रखनी चाहिए, क्योंकि विदाउट विंड, विदाउट एयर वी कैन नॉट सर्वाइव। हम लोग सर्वाइव कर सकते हैं क्या एयर के बिना, नहीं कर सकते हैं। तो हमें क्या रखना चाहिए, हमें स्ट्रॉन्ग बॉन्ड रखनी चाहिए, उसके साथ फ्रेंडशिप करनी चाहिए। इट्स फ्रेंडशिप इज गुड एंड वी प्रेज हिम एवरीडे, और हमें हमेशा हवा हवा को यानी विंड को कैसा करना चाहिए, प्रेज करनी चाहिए। प्रेज का मतलब क्या होता है, उसकी प्रशंसा करना, उसे अप्लॉज करना चाहिए, उसकी तारीफ करनी चाहिए। ठीक है, सो दिस इज ऑल अबाउट दिस पोम। छोटी सी एक पोइम थी विंड। होप सो आपको समझ में आई होगी। यू लव दिस पोम एंड द पोइट ऑफ दिस पोएम इज सुब्रमण्यम भारती। जो सुब्रमण्यम भारती हैं उन्होंने इसे लिखा है, कंपोज किया, और ये ट्रांसलेटेड है। किससे ट्रांसलेटेड है, इट इज ट्रांसलेटेड बाय द तमिल पोएम है ये, जो कि ए के रामानुजन जी ने लिखी थी, जिसको बाद में सुब्रमण्यम किया है। एंड सुब्रमण्यम भारती ही वाज बोर्न ऑन 1882 एंड 98 तमिल पोइट है एंड फेमस फॉर हिज पेट्रोटिज्म और एंड द प्री इंडिपेंडेंस एरा। ये सबसे ज्यादा पेट्रोटिज्म, पेट्रोटिज्म मतलब नेशन को लेकर, जब पेट्रोइट फीलिंग होती है ना, उसको लेकर इनकी पोएम्स जो है, नेशनल को लेकर, अपनी राष्ट्रीयता को लेकर, नेशन को लेकर इनकी पोम बहुत फेमस है। और प्री इंडिपेंडेंस एरा, प्री इंडिपेंडेंस एरा मतलब होता है जब आजादी से पहले की बात की जा रही है ना, उस ड्यूरेशन की बात की गई। ए के रामानुजन कौन है, एक कन्नड़ और इंग्लिश पोइट है, जिन्होंने इस पोइम को तमिल से किस में ट्रांसलेट किया है, इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है ना। ये पोइम पहले किस में लिखी गई थी, तमिल में लिखी गई थी। तमिल में किसने लिखी थी, सुब्रमण्यम भारती जी ने लिखी थी। और इसको ट्रांसलेट किसके द्वारा किया गया, ए के रामानुजन के द्वारा, और जो कि एक इंग्लिश और कन्नड़ पोइट हैं। कैसे, कन्नड़ एंड इंग्लिश पोइट, वेल नोन फॉर हिज ट्रांसलेशन ऑफ क्लासिकल एंड मॉडर्न पोइट्री। और ये किसके लिए जाने जाते हैं, अपने ट्रांसलेशन के लिए। ट्रांसलेशन मतलब एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करना। कैसी पोएम को, क्लासिकल एंड मॉडर्न पोएम को। सो होप सो ऑल पोएम्स आर क्लियर। ठीक है, कोई डाउट नहीं रहा होगा। और इसकी बाकी की जो एक्टिविटीज हैं वो हम बाद में करेंगे, लेकिन हाँ उससे पहले हम इसके जो ग्लॉसरी वर्ड्स हैं वो देख लेते हैं। पोकिंग फन, देखो हमने बताया था, अभी सीखा था, मेकिंग फन ऑफ, किसके ऊपर पोकिंग फन कर रही है विंड, वीकिंग पे, यानी जो वीक लोग हैं, वीकलिंग लोगों के ऊपर वो फन कर रही है। राफ्टर मतलब स्लॉपिंग बीम सपोर्टिंग ऑफ रूफ, जैसे ऐसे बना होता है ना स्लॉपिंग टाइप के, ऐसे छप्पर टाइप के डाले जाते हैं रूफ के ऊपर, ये घर बना होता है तो उस पे ऐसे छप्पर टाइप के जो स्लॉपिंग बीम्स बने होते हैं उनको हम राफ्टर्स बोलते हैं। विनो क्या है, ब्लो ग्रेन फ्री ऑफ शैफ्ट, सेपरेट ग्रेन्स फ्रॉम हस्क बाय ब्लोइंग ऑन इट। जब क्या होता है, गेहूं काटा जाता है या चावल वगैरह, धान वगैरह काटे जाते हैं, उसके बाद उनको, ग्रेन को यानी अनाज को, से हस्क यानी उसके जो धान के जो छिलके वगैरह जो होते हैं ना, उनसे अलग करने की प्रोसेस को हम विनोइंग बोलते हैं। दैट्स ऑल अबाउट दिस पोएम। सो थैंक यू, प्लीज बी कनेक्टेड विद अस एंड लाइक